यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करता हूँ आप अल्लाह ताला के फजल करम सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। तो ये थोड़ा सा सामान लेना था, घर का सौदा लेना था, यानी तो ऐसे ही नहीं, मतलब मेरे दांत जो हैं वो आपस में टकरा रहे, बेकाबू हो रहे, कपा रहा है जिसम। मैंने बाहर आके देखा तो देखिए यहाँ का हमारे वेदर -1, लेकिन जो फील्स लाइक है वो -6। यानी मौसम इस वक्त जो है वो -6 पे जा रहा है इस वक्त। तो बहुत ठंडी हवा चल रही है, लेकिन अब घर जाना चाहिए आई थिंक। तो चलते हैं घर। जो वक्त शाम की तरफ गया, यानी शाम होती गई है, सर्दी बढ़ती गई है। तो अभी जब घर से निकलना हुआ तो फील हुआ कि नहीं, काफ़ी ठंड है। लेकिन ये तो अभी और भी होनी है। अभी यकीन करें बाएं हाथ नहीं निकल रहे, लेकिन फिर भी मज़ा आ रहा है। और गाड़ी में देख रहा हूँ किधर खड़ी की है। तो मेरे प्यारे यूट्यूब फैमिली, हम आ गए, अब घर आ गए हैं। बाहर आपको पता बहुत ठंड है, लेकिन ये अभी कह लें कि एक नॉर्मल है। लेकिन अभी स्टार्ट है ना, अभी हम यूज़ टू नहीं हुए। अभी मज़ीद 8-10 दिन में यूज़ टू हो जाएंगे। ये अभी -6 से -10, 15, 20, 25, 30 तक जाना है। तो यही इस वेदर की शान है। और मैं आपको बताता चला जाऊँ कि यहाँ पे जब लॉन्ग लॉन्ग ईयर्स गो, मतलब पीछे चले गए हैं हम कुछ सेंचुरीज, तो यहाँ पे जो एबोरिजिनल लोग थे, जो यहाँ पे मेती पीपल थे, वो किस तरह यहाँ पे उन्होंने आगे ज़िंदगी का आगाज़ किया। वो गर्मियों के जानवरों की जो खाल नहीं होती, खाल फर, उसको सुखाते थे, उसके साथ फिर सर्दियों को अपना जो है ना सर्दी कवर करते थे। लेकिन एक मेरा बिलीव है वैसे कि शायद जिस तरह अभी यहाँ पे ज़िंदगी बहुत ही एक्टिव, बड़ी ज़बरदस्त ज़िंदगी है। अगर यहाँ पे ये सहूलियत, जैसे अभी हम अंदर आए और आके आते जैकेट उतार दो, मतलब सहूलियत इस कदर ज़्यादा है कि हीटर हर जगह, हीटेड जहाँ पे काम करते हैं हर जगह, ऑफिस, शॉपिंग मॉल, तो कोई मसला नहीं होता। अगर ये निज़ाम इतना मतलब सहूलियत वाला ना होता तो शायद यहाँ पे ज़िंदगी जो है ना वो शायद एग्जिस्ट ना करती, ना होती यहाँ पे ज़िंदगी। लेकिन उन सबसे जो बेहतर चीज़ है, दूसरे एंगल से देखा जाए तो ये भी ज़िंदगी है। इस तरह के खाना जो आपको पता है, फिर मैं कहता हूँ कि घर वालों का मैं आते ही शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने इस तरह का जो खाना था वो पकाया हुआ था। मैं पहले माशाल्लाह बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ। तो अभी मेरा ख्याल है कि खाना खाना चाहिए बैठ के, फिर करते हैं अगली बात। जी प्यारी यूट्यूब फैमिली, खाना माशाल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से पेट भर के खाया है। तो वैसे भी ये इस तरह के खाने लजीज लजीज, खुदा का शुक्र है, मुझे वैसे भी मुझे बड़े पसंद है, और खुदा दे रहा है, अल्लाह का शुक्र है। और इस बात के साथ मैं आज का व्लॉग करूँगा एंड के। खामोशी, खामोशी एक इबादत है, एक चुप तो 100 सुख। देखिए, अल्फाज इंसान के तब तक गुलाम रहते हैं जब तक वो इंसान के अंदर रहते हैं। जो ही अल्फाज की अदायगी हो जाती है तो इंसान उन अल्फाजों का गुलाम हो जाता है। इसीलिए कहते हैं बोलने से पहले तोलो, पहले तोलो फिर बोलो। इसलिए अच्छे अच्छे अल्फाज सोच समझ के बोलें, किसी की दिल उजारी न करें। हमेशा कोशिश करें कि अच्छा बिहेव हर किसी के साथ रखें। अल्फाजों में बड़ी जान होती है, कोशिश करें किसी का दिल मत तोड़ें। तो खैर, ये था गाइस आज का मेरा व्लॉग। जाते जाते बस यही कहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें। अल्लाह हाफिज़।